हाँ तो भाई आज भी मैं कैंप करने जा रहा हूँ और पिछली वीडियो के जैसा आज तुम्हारा भाई कोई मिस्टेक नहीं करेगा। मतलब आज चारों तरफ देख के चलना है। तो ऊपर तो दिख रहा है कोई नहीं है। चलो बच गए, आज तो मस्त कैंप करेंगे उधर कोने में जाके। खैर कोई बात नहीं भाई, अभी मेरा टीममेट जिंदा है। देख उधर बाइक से दो दो बंदे आ रहे हैं, लेकिन तुम्हारा भाई डरता नहीं किसी से, ठीक है। इतने पूरे चौड़ के साथ रश करूंगा मैं, देखना।